Our next topic is understanding the nature of enterprise management. The nature of enterprise management में हम देखेंगे कि वो कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो एंटरप्राइज मैनेजमेंट को जो बाकी मैनेजमेंट के लेवल से उनसे डिफरेंशिएट करते हैं. तो एंटरप्राइज मैनेजमेंट at its core is about managing the entirety of an organization. Here's what this means. तो याद रखें ये चीज बार बार, क्योंकि एट इनिशियल जो लेक्चर्स होते हैं हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम आपको जो बेसिक्स हैं, जो किसी भी सब्जेक्ट का थीम है, वो वहां पे अंडरस्टैंड करवा दें. क्योंकि जब आप किसी भी सब्जेक्ट का थीम अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग आपके लिए बहुत आसान हो जाती है. तो मैं इसलिए बार बार यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ कि जब भी हम एंटरप्राइज मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, इट मींस कि वी आर टॉकिंग अबाउट द मैनेजिंग अ होल ऑर्गेनाइजेशन, इंटायर ऑर्गेनाइजेशन, उसके जितने भी फंक्शन, जितने भी कंपोनेंट्स हैं, फिर उससे जुड़े हुए जितने भी एक्शंस हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी हो सकते हैं जिसको हमने इंटरनल एनवायरनमेंट मैनेजमेंट की बात की, वो ऑर्गेनाइजेशन से बाहर भी हो सकते हैं जिसको हमने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट मैनेजमेंट की बात की है. तो इसलिए ये बेसिकली इंटायरिटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन का उसने जिक्र इसलिए किया कि ये कंप्लीट ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र कर रहा है. तो जो सबसे पहला फैक्टर है दैट इज होलिस्टिक इंटीग्रेटेड अप्रोच. Enterprise management views the organization as an interconnected system, not just a collection of departments. Success relies on coordinated, collaborative efforts to achieve overarching goals. तो बेसिकली जो एंटरप्राइज मैनेजमेंट है वो एक होलिस्टिक अप्रोच है. होलिस्टिक अप्रोच से मुराद ये है कि आप मुख्तलिफ फंक्शंस और कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करके उनकी कोऑर्डिनेशन और कोलैबोरेशन के साथ वो गोल अचीव करना चाह रहे हैं जो कि आपका या प्लान है या आपका ऑब्जेक्टिव है. तो अगर हम इसकी एग्जांपल में देखें तो टेक्नोलॉजी कंपनी फोकसेस ऑन सीमलेस इंटीग्रेशन बिटवीन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, मार्केटिंग, सेल्स एंड कस्टमर सपोर्ट टीम. तो यहाँ पे देखें किस तरह ऑर्गेनाइजेशन के जो मल्टीपल फंक्शंस हैं जिसमें सेल, मार्केटिंग, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वो मिलके काम कर रहे हैं. क्या करने के लिए? टू अ न्यू प्रोडक्ट लॉन्च इन्वॉल्व्स ऑल टीम ऑपरेटिंग इन concert to ensure smooth development, powerful marketing, strong sales channels and excellent support for the end user. अगर वो कोई नई प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं तो बेसिकली ये जितने भी फंक्शंस हैं वो सारे के सारे आपस में कनेक्ट होके, आपस में अलाइन होके एक डायरेक्शन में एफर्ट कर रहे हैं ताकि वो जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है कि वो अपनी प्रोडक्ट को इफेक्टिवली और अपने कस्टमर तक पहुंचा पाए, वो उसको अचीव कर पाए. तो इसलिए ये एक होलिस्टिक सिस्टम है. ठीक है. और जो टॉप मैनेजमेंट है उसकी कोशिश क्या होती है कि जितने भी फंक्शन और सब फंक्शन है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, जिसको हम डिपार्टमेंट्स का नाम भी देते हैं, वो सारे के सारे आपस में कनेक्टेड होकर कोलैबोरेशन के साथ काम करें और एफर्ट करें उस गोल को अचीव करने के लिए जो कि ऑर्गेनाइजेशन चाह रही है. ओके, नेक्स्ट इज स्ट्रेटेजिक फोकस. Enterprise management establishes a clear long-term vision, defines ambitious goals, and develops robust strategies to guide the organization toward its desired future. तो हम इसको एग्जांपल से अंडरस्टैंड करते हैं. कार मैन्युफैक्चरर सेट्स द स्ट्रेटेजिक गोल ऑफ बिकमिंग अ मार्केट लीडर इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स. Management aligns resources towards research and development, innovative design, production of charging infrastructure, and effective marketing campaigns to achieve this their स्ट्रेटेजिक विजन. तो नॉर्मली क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में जब हम लॉन्गर टर्म की बात करते हैं, लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं, एक बड़े विजन की बात करते हैं, तो जो एंटरप्राइज मैनेजमेंट है बेसिकली उसका स्कोप ही लॉन्ग टर्म है, उसका स्कोप ही दूर तक देखना है. तो एक लंबे अरसे के लिए सस्टेनेबिलिटी है. मार्केट में कंपटीशन है, मार्केट में कंपटीशन के रहते हुए जीतना है, अपने आप को वहां पे मेंटेन रखना है, कंसिस्टेंट रखना है अपनी सर्विसेज में, अपनी ऑफरिंग में, और उसको मुसलसल बेहतर करते जाना है. बेसिकली ये एक स्ट्रेटेजिक विजन होता है ताकि वो अपने कस्टमर्स का जो एक्सपीरियंस है वो बेहतर से बेहतर वो ऑर्गेनाइजेशन कर सके और अपने गोल्स को अचीव कर पाए. जैसे यहाँ पे एक कार मैन्युफैक्चरर की एग्जांपल दी गई है कि कैसे जो कार मैन्युफैक्चरर है वो चाह रहा है कि वो बेसिकली एक मार्केट लीडर हो एक स्पेसिफिक कैटेगरी ऑफ व्हीकल, जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है. अब इस कैटेगरी या इस गोल्स को अचीव करने के लिए, क्योंकि ये एक लॉन्गर टर्म का गोल है, ठीक है, अब बहुत सारे ऐसे एक्शंस या रिसोर्सेज का अलाइन होना जरूरी है. जैसे उसमें R&D है, इनोवेशंस है, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर है, चार्जिंग वगैरह का, ये सारे कंपोनेंट, ये पूरा इकोसिस्टम जब अलाइन होता है तो तभी वो जो मैन्युफैक्चरर है वो अपने गोल्स में सक्सेसफुल हो पाता है. नंबर थर्ड कंपोनेंट है ऑर्केस्ट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज. Enterprise management optimize the use of all types of resources, human, financial, technological, and informational. This involves ensuring skilled people are in the right roles, funds are allocated wisely, and data is efficiently used to support decision making. तो ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक
जो ऑर्केस्ट्रा होता है वो बेसिकली जो साज होते हैं उनके साथ खेल रहा होता है, तो इसी तरह जो मैनेजमेंट होती है वो बेसिकली रिसोर्सेज के साथ प्ले कर रही होती है। याद रखें, जो सक्सेस बहुत ज्यादा लाइक कर रही होती है वो डिसीजन मेकिंग के ऊपर कर रही होती है, ठीक है, कि मैनेजमेंट डिसीजंस कैसे लेती है, और जो मैनेजमेंट के डिसीजंस होते हैं वो रिसोर्सेज की एलोकेशन से रिलेटेड होते हैं। मैंने R&D पे कितना एक्सपेंस करना है, मैंने मार्केटिंग पे कितना एक्सपेंस करना है, मैंने किस तरह की प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, किस तरह की प्रोडक्ट को अब मुझे स्टॉप कर देना चाहिए, कस्टमर क्या चाह रहा है, कस्टमर सर्विस से मुझे इंप्रूवमेंट्स क्या लेके आनी है। तो बेसिकली ये बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं ये डिसीजन मेकिंग के साथ अटैच है, जो कि रिसोर्सेज की एलोकेशन के साथ जुड़े हुए हैं। तो मैनेजमेंट बेसिकली रिसोर्सेज की एलोकेशन ही परफॉर्म कर रही होती है, और मैनेजमेंट जो जॉब भी है, जो रोल भी है, बेसिकली वो रिसोर्सेज की मैनेजमेंट का रोल है, वो रिसोर्सेज की एलोकेशन का रोल है। तो एग्जाम्पल अगर यहाँ पे हम देखें तो a retail company invest in a workforce management system to optimize employee scheduling, analyzes sales data to make strategic inventory decisions, and implements financial tracking tools to control expenditures effectively. तो एक रिटेल कंपनी, ठीक है, जो कस्टमर को रिटेल सर्विस देती है, देखिए वो एक सॉफ्टवेयर बाई करती है, वो सॉफ्टवेयर के ऊपर इन्वेस्ट करती है, वो अपने रिसोर्सेज एलोकेट कर रही है ना, कि एक एसेट जो था उसके पास कैश, वो उसने इन्वेस्ट किया, एक दूसरा एसेट जो कि एक सॉफ्टवेयर उसको बाई करने के लिए, और उस सॉफ्टवेयर से वो क्या एक्सपेक्ट कर रही है कि वो अपने स्टाफ की स्केड्यूलिंग, उनकी परफॉर्मेंस मैनेजमेंट, अपनी इन्वेंट्री की मैनेजमेंट, और जो अपनी बेसिकली जो बहुत सारे फाइनेंशियल डिसीजन है उनको ट्रैक कर सके इफेक्टिवली। तो उसके लिए उसने एक टूल बाय किया। तो ये की डिसीजन है जो कि मैनेजमेंट ने लिया। तो मैनेजमेंट बेसिकली इसी तरह के डिसीजन लेती है ताकि वो अपने गोल्स या ऑर्गेनाइजेशनल जो गोल्स है उनको अचीव करे। Number 4 है emphasis on efficiency and performance. Enterprise management prioritize operational excellence, aiming to streamline process, minimize waste, and maximize output. It includes setting performance targets and monitoring key metrics for continuous improvement. तो एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस एक मेजर जो ड्रीम है मैनेजमेंट का, कि ज्यादा से ज्यादा वो एफिशिएंट हो और ज्यादा से ज्यादा वो अपने गोल्स के लिए को अचीव करने में इफेक्टिव हो। तो इसके लिए वो मल्टीपल प्लान्स करते हैं, वो डिजाइन करते हैं, प्रोसेस को डिजाइन करते हैं, ठीक है। प्रोसेस की डिजाइनिंग से मुराद है कि कैसे जो वैल्यू है वो कस्टमर के लिए ड्राइव करनी है। फॉर एग्जांपल अगर आप एक फूड पॉइंट पे जाते हैं, आप फूड पॉइंट पे देखते हैं कि पेमेंट से लेके कस्टमर को का फूड एंजॉय करने तक का जो एक्सपीरियंस है वो एक डिजाइन है, ठीक है। और मुख्तलिफ फूड जो पॉइंट्स है आपको ये डिजाइन वहां पे डिफरेंट तरह के मिल रहे होते हैं। तो बेसिकली ये डिजाइन की खूबसूरती होती है कि वो डिजाइन कितने इफेक्टिवली डिजाइन किए गए हैं और इटसेल्फ वो डिजाइन कितने एफिशिएंट हैं। तो आप किसी भी जगह पे देखिए इस तरह जो मैनेजमेंट है बेसिकली वो प्रोसेस को, सर्विसेज के डिजाइन वो इतने इफेक्टिवली किए जाते हैं कि उससे कंट्रोल भी मौजूद रहे, ठीक है, जो मैनेजमेंट कंट्रोल करना चाह रही है, और कंट्रोल के साथ साथ बेसिकली जो गोल्स हैं उनकी अचीवमेंट में भी हेल्प हो। तो यहाँ पे अगर हम इसकी एग्जांपल देखें, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी इंप्लीमेंट्स लीन मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस टू रिड्यूस प्रोडक्शन वेस्ट, employs quality control measures to improve product consistency and track production time to optimize throughput. तो बेसिकली एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने किया क्या है कि उसने मल्टीपल मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस को अप्लाई किया, जिसे गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस भी कहते हैं, कि प्रोडक्शन में वेस्ट मिनिमम हो। जैसे सिक्स सिग्मा एक वेस्ट कंट्रोल टूल है, क्वालिटी को बेहतर किया जा सके, ठीक है, और टू इम्प्रूव प्रोडक्ट कंसिस्टेंसी। प्रोडक्ट कंसिस्टेंसी से मतलब ये है कि आप जब भी उस प्रोडक्ट को यूटिलाइज करें, जब उसके डिफरेंट वेरिएंट को यूटिलाइज करें, तो आपको वो सेम एक्सपीरियंस ही दे रहे हो। एंड ट्रैक प्रोडक्शन टाइम टू ऑप्टिमाइज थ्रूपुट। तो ये मुख्तलिफ उन्होंने प्रिंसिपल अप्लाई किए। तो नंबर 5 है अडेप्टेबिलिटी एंड एजिलिटी। एंटरप्राइज मैनेजमेंट एंटिसिपेट्स एंड रिस्पॉन्स इफेक्टिवली टू इंटरनल और एक्सटर्नल चेंजेस लाइक शिफ्ट इन कस्टमर प्रेफरेंसेस, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स और इकोनॉमिक फ्लक्चुएशंस। Example, during a supply chain disruption, a company quickly sources alternative suppliers, modified production processes, and adjust marketing strategies to mitigate the impact on operations and sales. तो यहाँ पे क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन जो एंटरप्राइज मैनेजमेंट लेवल के ऊपर बेसिकली वो ज्यादा अडॉप्टिव होती है, वो ज्यादा अजाइल होती है, कि इंटरनल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आने वाली कोई एक मेजर ड्रीम होता है या ऑब्जेक्टिव होता है। तो ऑर्गेनाइजेशन अगर अडॉप्टिव नहीं होगी तो क्या होगा कि अगर कोई भी डिस्ट्रप्शंस आ रही हैं, डिस्ट्रप्शन से मुराद ऐसी चेंजेस हैं जो कि एग्जिस्टिंग प्लेयर्स को जो मार्केट में होते हैं वहां उनको अफेक्ट कर रही होती हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने नेटफ्लिक्स के आने से, क्योंकि वो लाइव स्ट्रीमिंग थी, जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री थी उसमें बहुत बड़ी डिस्ट्रप्शन आई है, ठीक है। तो आप बहुत सारे जो सोल्यूशन थे प्रीवियसली वो देखिए वक्त के साथ साथ ऑब्सोलीट हो गए हैं। इस तरह मोबाइल फोन्स के आने से एक बहुत बड़ी डिस्ट्रप्शन है मोबाइल फोन मार्केट में,
कि बहुत तरह के जो सॉल्यूशंस है वो मार्केट से ऑब्सोलीट हो गए हैं। जैसे आप अक्सर देखते हैं कि एक वक्त होता था कि इसके ऊपर आपको डिफरेंट कार्ड्स होते थे, या म्यूजिक के आपके पास डिफरेंट सॉल्यूशन थे, या कैमरा इंडस्ट्री थी। देखो ये सारी डिस्ट्रप्शन है ना, कि एक इनोवेशन, एक टेक्नोलॉजी आई, उसने एग्जिस्टिंग सॉल्यूशंस और जो मार्केट थी उसको डिसरप्ट कर दिया। तो इस तरह की डिसरप्शंस को ऑब्जर्व करना, मॉनिटर करना, उनको रिस्पॉन्ड करना, या खुद इन डिसरप्शन को लीड करना, ये भी एक एंटरप्राइज मैनेजमेंट का एक कोर जॉब है, कि वो खुद मार्केट लीडर बन सकते हैं, वो खुद इनोवेशन लीडर बन सकते हैं, नए आइडियाज, नई टेक्नोलॉजीज वो खुद इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो ये बेसिकली 5 फैक्टर्स हैं जो कि कोर हैं, कि जो नेचर बताते हैं कि एंटरप्राइज मैनेजमेंट की नेचर क्या है।